इस वक्त रात के 2 बजे हम खारादार में आइसक्रीम खाने आए हुए और सब हमारे घर वाले ना ऐसे मेरे भाई लोग बोल रहे थे इस टाइम पे जाओगे, बोला हाँ तो क्या होता है। क्या खाया था? फ्राई का लावा पिज़्ज़ा था। व्लॉग है ना तो तारो मास्क, किसने बोला है मास्क पहन? तो अच्छा यहाँ भी डिसाइड होगा कि कौन से आइसक्रीम खाने जाएंगे। आइसक्रीम खाएंगे फिर हम आगे देखेंगे क्या करना है क्या नहीं। फिलहाल 2 बजे और मैं ये सोच रही हूँ कि हमारी वापसी कब होएगी। 4 बजे इंशाल्लाह। ये देखिए अभी हम लोग आए हुए हैं गुल प्लाजा। इसका ऊपर वाला सीन देखो, इसका बहुत बेहतरीन है। आपने खाया? ऑर्डर करते हम भी ऑर्डर में अब हम ऑर्डर करेंगे। हमें शॉप मिल चुकी है। क्या करें? फैमिली हॉल। क्या फैमिली हॉल को क्या करना है हमें कोमल? हम यहाँ पर वो करेंगे ना ऑर्डर मैक्रोनी का। यहाँ में मैक्रोनी वगैरह मिलती है यार। सारे ब्लॉग में ही आ रही। मुझे मोबाइल का कवर भी चढ़ाना था। चले वो मना करेंगे। कौन सी शॉप है? शॉप का नाम ही नहीं। किधर है? ये क्या बना रहे हैं आप? चाउमीन। वहाँ पर भी तो करो, नीचे करना। क्या बोला? वाह मुनीसा, यार फेवरेट है मेरा चाउमीन। मेरे भी। उस दिन मैंने प्राइस भी पूछी थी। कितने के ये? 500। अभी अगर खाना खा के नहीं आते ना तो एक खाती मैं कसम से, लेकिन मेरा पेट इस वक्त ना फुल है। ओ कहाँ गए ये सब? बस जहाँ भी गए व्लॉग बन रहा ना, बस करना। ये सब कहाँ गए? दफर बस कर, व्लॉग बन रहा है। हाँ तो व्लॉग में जा रहा है तो कहाँ गए ये लोग? हम जा रहे हैं अपने फैमिली वालों को ढूंढने। ही हमें छोड़ के पता नहीं कहाँ चलेगा, लेकिन हमें इतना पता है कि लोकेशन हमारी है सनोवर बलोच, तो ये लोग उधर ही होंगे। अभी हम जाएंगे, इनको फॉलो करेंगे। वो रे ओ कोमल, मैं समझी थी ये हॉल है। बोलती है रोड है, मैंने बोला मैं समझी हॉल है। हंसो। ये आ गई। ओ सॉरी, मैं समझी बैक कैमरा ये आ गई हमारी लोकेशन, सनोवर आइसक्रीम। अभी हम इधर जाएंगे और आइसक्रीम खाएंगे। शट अप। यार आगे वाला अच्छा, मतलब सफाई को देखेंगे। क्या लेंगे? आप कौन सा स्कोप खाना पसंद करेंगी? मुझे चॉकलेट पसंद है वैसे, लेकिन मैं इनका ये मैं हूँ, ये मेरी फैमिली है और यहाँ समझ नहीं आ रही। यही दे दो मेरे को, एक ही दे दो। मुझे भी एक चॉकलेट। हाँ मेरी बात। ये मेरे लिए रेड है। मैं भी देखूंगी। हाँ मुझे पता है, मैं हूँ। आपको तो मैं अपने मुझे भी दे दो। एक टिप कौन देना? एक दो लिया ले लेना। अच्छा भैया ने मेरी ये दो।
ये आधी आधी हो गई हैं, सब ने तकरीबन यही वाली ली है। पानी में गई चपक चार मछली पानी में गई छपाक। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने अपने घर में महफूज होंगे। सो ले आई हूँ ज़बरदस्त से एक और न्यू मिनी व्लॉग, क्योंकि आजकल मिनी व्लॉग ही डालने को मिल रहा है। मेरे पास जो इतने लॉन्ग व्लॉग नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूँगी डेली व्लॉग आप लोग को पहुँचाती रहूँ और आप लोग देखते रहें, व्लॉग्स को एंजॉय करें। तो मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी एंड तक। तो अभी तो फ़िलहाल मैं आप लोगों को बताऊं कि हम पप्पो के घर आए हुए थे, रात दावत थी, हमने अगेन नाइट स्टे की है। मैंने फुल व्लॉग तो नहीं बनाया, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाऊं। नाश्ता मैंने अभी देखा तो बहुत मज़े का था, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर करूं। और आज का मौसम भी आप लोग जानते हैं कि क्या चल रहा है, कराची के क्या हालात हैं। कराची में वेदर जो है क्लास का बना हुआ है, मतलब हर जगह जो है बारिशें हो रही हैं। और इसके अलावा की तो बात ही अलग है, क्योंकि जो है यहाँ पे कराची का बना हुआ है ना मौसम, जगह जगह बारिश हो रही है। और इसके अलावा मौसम सर्दी की तो इंतहा हो गई है। कितनी सर्दी, रात को लेट नाइट हम आइसक्रीम खाने गए थे, तो वहाँ पे भी जो है ना मतलब बहुत ज़्यादा सर्दी थी। उसका मैंने आप लोगों के साथ कुछ आगे पीछे क्लिप दिखा दिया है। तो उधर भी जो है बहुत ज़्यादा सर्दी थी, बहुत ज़्यादा ठंड थी। क्या बताऊं कि मतलब सारे ना सर्दी में कांप रहे थे। और मेरी खाला का जो बेटा है सफ़वान, वो भी बीमार हो गया, अभी उसको भी जो है हॉस्पिटल लेकर जाएंगे। और इस वक्त मैं हूँ ऊपर की साइड पे व्लॉग बनाने के लिए आई थी। अभी नीचे चलते हैं और आप लोगों को दिखाती हूँ क्या क्या खाने पे। इस वक्त मैंने पहने हुए शहरी के चप्पल। अभी चलते हैं नीचे और दिखाते हैं कि सब क्या कर रहे हैं। यहाँ सारी बच्चा पार्टी, ये है मेरा गग्गू शहजादा वाला गग्गू है ना। सफ़वान हंस के दिखाओ, बीमारी के मूड में ये नहीं हंसेगा, है ना, है ना। अब जो है नाश्ता बन रहा है गरम गरम। मेरी फुप्पो ने देखो पेड़े बना के कैसे रखे हैं माशाल्लाह, कि उठेंगे और डायरेक्ट बनाएंगे फ्रोजन की तरह। हाँ, फ्रोजन पराठे की तरह। आए लोगों में नहीं अभी ठंड में इन चीज़ों का मज़ा ही अलग होता है। बाहर से कचौरियाँ कीमे की। तू भाग छत पे उठते ही। माधुरी के आगे कोई भी नहीं। माधुरी और जवानी भी दे ना खूबसूरत। ये खाएगा। नाश्ता वगैरह सब हो चुका है और यहाँ पर पीछे जो गाने लगे मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से, और साथ सफाइयाँ चल रही हैं क्योंकि घर की हालत बिल्कुल गंदी हो चुकी है और सब मिलकर भी सफाई कर रहे हैं। उसके बाद निकलते हैं घर पे, और घर पे जो है जल्दी जाना है इस वजह से कि मम्मा के ट्यूशन वाले बच्चे उनके पेपर्स हो रहे हैं, तो वो आएंगे पढ़ने के लिए। अभी उनको पढ़ाना भी है। उसके बाद देखते हैं, मौसम बहुत अच्छा है। मैं भी आप लोग छत पर जाके दिखाती हूँ मौसम की सूरत हाल। और बस बहुत मज़े का व्लॉग है। आई होप लाइक दिस व्लॉग।